अगर आपको लगता है कि बुगाटी कार बनाती है तो इस वीडियो के बाद आप खुद बोलोगे कि बुगाटी कार नहीं बनाती बल्कि बवाल बनाती है बवाल। बट उससे पहले सुपर कार और सुपर बाइक को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बुगाटी का नया मॉडल बुगाटी चिरॉन सुपर स्पोर्ट 300 प्लस जो कि दुनिया की सबसे फास्टेस्ट कार है, जिसकी टॉप स्पीड 490 किलोमीटर पर आवर होती है और इस 2000 किलो की बुगाटी में 1500 घोड़ों की ताकत है, जो कि अपने 100 लीटर के टैंक को केवल 9 मिनट में खत्म कर देती है। तो ये कार है बवाल बुगाटी के लिए एक कमेंट जरूर करें।